नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। दोस्तों, जिन लोगों ने भी सुप्रीम कोर्ट में जो जूनियर कोर्ट असिस्टेंट की जो वैकेंसी आई थी उनका टाइपिंग टेस्ट देना है, उनके लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। आप लोगों ने एडमिट कार्ड अपना देख लिया होगा। अब आपको ये भी पता चल गया होगा टाइपिंग आपने स्क्रीन टू स्क्रीन देनी है। टाइपिंग टेस्ट जो होगा स्क्रीन टू स्क्रीन होगा और ये अच्छा भी है दोस्तों, इसमें स्पीड बढ़ने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। दोस्तों, यह वीडियो मैं विशेषकर आपको इसलिए बना रहा हूँ कैसे आपने 35 से ऊपर स्पीड निकालनी है और किस प्रकार से 97 की एक्यूरेसी निकालनी है। दोस्तों, स्पीड एक बार के लिए लड़के निकाल भी लेते हैं, 35 की स्पीड एक बार के लिए निकाल भी लेते हैं, लेकिन 97 की एक्यूरेसी हर कोई नहीं निकाल पाता है। ठीक है, एक्यूरेसी निकालना इतना आसान काम भी नहीं है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, वो तरीका बताऊंगा जिस तरीके से आप 97% की एक्यूरेसी निकाल सकते हैं, और आपको मैं मीडियम स्पीड में टाइप करके भी दिखाऊँगा। एक पैराग्राफ में आपको टाइप करके दिखाऊँगा मीडियम स्पीड में, और उसी में मैं आपको बताऊँगा। इस वीडियो को पूरा देखोगे तो आप समझ जाओगे किस प्रकार से आपने एक्यूरेसी निकालनी है, एक अच्छी एक्यूरेसी निकालनी है, आप ये समझ जाओगे। मैं आपको सिर्फ 5 मिनट की टाइमिंग लगा के दिखाऊंगा वीडियो, ताकि वीडियो लंबा ना हो जाए, इसलिए 5 मिनट की टाइमिंग लगा के टाइपिंग एक पैराग्राफ में करके दिखा रहा हूँ। इसलिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, और नए हो चैनल पर तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको टाइप करके दिखाता हूँ पैराग्राफ। ये दोस्तों, ये देख लीजिए, ये टाइपिंग मास्टर ऐप है। अभी सोनी टाइपिंग वाला मेरे पास है नहीं, इसमें वर्ड हाईलाइट है। बिना वर्ड हाईलाइट वाले में भी मैं किसी दिन आपको करके दिखा दूंगा। ठीक है, ये 5 मिनट की टाइमिंग इसलिए लगा रखी है क्योंकि 10 मिनट की टाइमिंग में बहुत लंबा वीडियो हो जाता है, इसलिए मैंने 5 मिनट की टाइमिंग लगा रखी है। ठीक है, आप इस वीडियो को पूरा देखना, आप समझ जाएंगे कि किस प्रकार से आपने टाइप करना है। ठीक है, अब मैं आपको टाइप करके दिखाता हूँ। TYPINGWASRESERVED कोर्ट रूम STENOGRAPHERS। देखिए कितना लंबा वर्ड था। अब उसके बाद देखिए ये कितना लंबा वर्ड है। देखिए इसमें गलती होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। इसको कैसे टाइप करना है देख लीजिए। TRANSCRIPTIONISTS एंड WRITERS। आप उंगलियां भी देख लीजिए मेरी किस प्रकार से मैं टाइप कर रहा हूँ। PRACTICENBQUICKLYEASILYMASTERED DRASTICALLYIMPROVE उंगलियां देख लीजिए आप किस प्रकार से टाइप करनी है। OFPLACINGALL देखिए, ऑन द KEYTHERWAYTHESINCREDSLOWCOMPARED ENTLYTYPING टाइपिंग WRDS पर MINUTEWPM ABERAGE ABOUT about
देखिए एक ही उंगली से नंबर दबा देना है, अगर इसमें ज़्यादा अभ्यास नहीं किया तो नंबरों का। PAGE पेज, DOCUMENT FACTOR in time to think about एक मीडियम स्पीड में टाइप कर रहा हूँ दोस्तों मैं। एक्यूरेसी पे ज़्यादा ध्यान दे रहा हूँ मैं। LOOKING at GETPHATTASKDONE LERNING TOUCHTYPING, देखिए COULDBOSTYOURSP। देखिए गलत हो जाता है तो बैक स्पेस दबा दिया करो, स्पेस दबाने से पहले। स्पेस दबाने के बाद फिर वो बैक स्पेस काम नहीं रहेगा आपका। देखिए अब स्पेस दबा दिया, स्पेस दबाने से पहले बैक स्पेस से सही कर लिया करो, ठीक है। स्पेस दबाने के बाद बैक स्पेस में जाएगा नहीं ये। ज़्यादातर टाइपिंग जहाँ होती है वहाँ यही सिस्टम होता है। देखिए मैटर भी मैंने थोड़ा सा हार्ड लिया है, एकदम इजी मैटर नहीं लिया मैंने। DRASTICALLYCUT। देखिए ये देखिए, अब स्पीड देख सकते हैं 40, नेट स्पीड देख लीजिए 44 की नेट स्पीड है। तो आज जूम करके दिखा दे रहा हूँ आपको, 44 की नेट स्पीड है और एक्यूरेसी देख लीजिए 100% एक्यूरेसी आई है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने भी टाइप करना है। तो आपने देख लिया मैंने किस प्रकार से पैराग्राफ को टाइप किया। आपने क्या करना है एक अच्छी एक्यूरेसी निकालने के लिए। अब देखिए कम समय में है इसलिए कम समय के हिसाब से बता रहा हूँ आपको। जो छोटे वर्ड आते हैं जैसे टू हो गया, द हो गया, ऑफ हो गया, विथ हो गया, टाइम हो गया, जो इस प्रकार के छोटे वर्ड आएंगे ना टाइपिंग के दौरान में, उनको डायरेक्ट आप टाइप कर देना। जैसे जो बड़े वर्ड आएंगे, जैसे एक्यूरेसी आ गया, एक उदाहरण दे रहा हूँ मैं, एक्यूरेसी आ गया वर्ड, ठीक है। तो आपने इसको कैसे टाइप करना है देख लीजिए, ACCURACY, ठीक है। ऐसे मन में बोलते जाना है और टाइप करते जाना है, तो आपकी क्या है उसमें गलती नहीं होगी। जो बड़े वर्ड होते हैं ना इसमें गलतियाँ हो जाती हैं, बड़े वर्ड में गलतियाँ हो जाती हैं, इसलिए एक्यूरेसी घट जाती है। इसीलिए जो बड़े वर्ड आएंगे ना आपकी टाइपिंग के दौरान तो उनको ऐसे बोल बोल के टाइप कर लेना। और नंबर की का सिस्टम भी देख लीजिए। नंबर की में जिसने ज़्यादा अभ्यास कर रखा है, जो बिना कीबोर्ड को देख के नंबर टाइप कर लेता है उसका तो ठीक है, वो तो वैसे ही टाइप करें। जिसका नंबर की में ज़्यादा अभ्यास नहीं है ना, नंबर बहुत ज़्यादा तो आते नहीं है, जितने भी आएंगे आप दाहिने हाथ की इंडेक्स फिंगर है इसी से दबा लेना, एक ही उंगली से। चाहे कोई सा भी नंबर आए, आपका बायां हाथ कम से कम एक हाथ तो आपका होम रो पे रहेगा। अगर दोनों हाथ उठाओगे, जैसे 4 अंक वाला नंबर आ गया, जैसे दोनों हाथ उठाओगे तो फिर दोनों हाथ बाद में आपने कीबोर्ड देख के वहाँ रखना पड़ेगा होम रो पे। तो इसीलिए एक हाथ आपका होम रो पे रहेगा, ठीक है। और एक हाथ की इंडेक्स फिंगर से आप वो नंबर को टाइप कर देना जल्दी से देख के कीबोर्ड को, ठीक है। कम से कम उसमें गलती नहीं होगी। अगर आपका अभ्यास अच्छे से नहीं है, आप सोचोगे बिना देखे मैं उसको करता हूँ टाइप, तो वो क्या आपकी एरर हो जाएगी, तो आपकी एरर इस प्रकार से बढ़ जाएंगी, ठीक है। तो इस प्रकार से आप कीबोर्ड को देख के उसको नंबर को टाइप कर लेना, ठीक है। और लेकिन उसके बाद वर्ड मत बोलना। जैसे आप नंबर देखने के लिए आओगे, कीबोर्ड में नंबर देखने के लिए आओगे, तो उसके बाद जब दोबारा जब आप स्क्रीन पर देखोगे तो आपने वर्ड नहीं बोलना है। जिस नंबर को देखने के लिए आए थे सीधे आपकी नज़रें जो है नंबर पे जानी चाहिए। आपकी नज़रें जब नंबर पे जाएंगी ना तो आप वर्ड नहीं बोलोगे। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना। और एक वर्ड को टाइप करके तुरंत दूसरे वर्ड में जाना है आपने, बिना मतलब कि 1 सेकंड भी नहीं रुकना है। कई लोग 1 सेकंड आधा सेकंड ऐसे ही रुक जाते हैं। एक वर्ड को टाइप करके तुरंत दूसरे वर्ड में जाना है और आपकी नज़रें भी तुरंत एक वर्ड से दूसरे वर्ड में जानी चाहिए। दोस्तों अब इतना कम समय रह गया है, अभी भी आप सिर्फ मुझे अपनी टाइपिंग की स्पीड बता देना और एक्यूरेसी बता देना और कितने समय से आप टाइपिंग को सीख रहे हो। 1 महीने से, 2 महीने से, 3 महीने से, या फिर 20 दिन से, 25 दिन से, ये आप मुझे कमेंट में बता देना, ठीक है। जिसको मेल करनी है तो मेल कर देना, नहीं तो आप मुझे कमेंट में बता देना। या 9 बजे मैं लाइव आता हूँ सुबह, या तो लाइव आ जाना, ठीक है। नहीं आप मुझे 3 चीज़ें बता देना तो मैं आपको गाइड कर दूंगा,
इतने कम समय में भी आपको गाइड कर दूंगा। जैसे जिसकी स्पीड अभी तक भी नहीं आई ना, उसकी खींच के स्पीड भी ले आऊँगा मैं, टेंशन मत लीजिए आप, ठीक है नहीं। अभी भी आप बस कमेंट कीजिए, मैं आपकी स्पीड भी ले आऊँगा, एक्यूरेसी भी ले आऊँगा, अपना बेस्ट मैं आपको दूंगा और आपकी भी वो बेस्ट स्पीड होगी, ठीक है। इतने कम समय में जो भी आनी होगी तो वो आ जाएगी, ठीक है नहीं। आप अपनी तरफ से तो कर ही रहे होगे, रोज़ पैराग्राफ खोल रहे होगे, रोज़ टाइप कर रहे होगे। अब उस प्रकार से नहीं बढ़ रही है स्पीड, तो आप मेरा कहना मानिए, आप मुझे कमेंट कीजिए, जो मैं कहता हूँ वो करिए, आपकी स्पीड भी आएगी, एक्यूरेसी भी आएगी। तो फ्रेंड्स, मैं आपके कमेंट का वेट करूँगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।